भाई कोल्ड प्ले के कॉन्सर्ट पे चले। बाप की चड्डी फटी पड़ी है, कोल्ड प्ले कॉन्सर्ट के टिकट लेने हैं। अबे बड़ा हो जा यार, कुछ घर की जिम्मेदारी है हमारे ऊपर। घर में कमाने वाला कोई नहीं है, पापा छोटे हैं, दादी को एड्स है, दो कुंवारे चाचा बैठे हैं जिनके हाथ पीले करने। यार मेरा ना कोल्ड प्ले का कॉन्सर्ट अटेंड करने का बहुत मन है। बिल्कुल जाना चाहिए यार, तुम तो डिजर्व करती हो, वंस इन लाइफ टाइम एक्सपीरियंस है। भाई फटाफट बुक माई शो की वेबसाइट हैक कर या फिर टाइम मशीन खोल, 2 घंटे पहले जा, 2 टिकट बुक कर। हाँ भाई, ब्लैक का क्या हिसाब है? 2 लाख के 2 भाई, तू 4 लाख रुपए ले ले पर अरेंज कर टिकट। हाँ पा, हाँ जी, वो प्रॉपर्टी के कागज रेडी रखो।